हेलो, गुड मॉर्निंग। सरल योगा विद नीरू महर्षि में आप सबका स्वागत है। आज मैं वो आम समस्या पर वीडियो लेकर आई हूँ जो ज़्यादातर 50 के बाद ही लोगों को समस्याएं शुरू हो जाती हैं। या जो है उससे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि सब्सक्राइब करने से और बेल का बटन दबाने से मेरी हर वीडियो जो भी मैं यहाँ से डालूंगी आपको ढूंढनी नहीं पड़ेगी और आप तक आसानी से पहुँच जाएगी। तो इसलिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, करना ना भूलें। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब हमें और ज़्यादा उत्साहित करता है अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने के लिए, अच्छे से अच्छे आप सब तक जानकारी पहुंचाने के लिए। तो आइए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मैं आपको दिखाती हूँ क्या। अनुलोम विलोम ये एकमात्र ऐसा प्राणायाम है जो हमारे माइंड को पूरी की पूरी ऑक्सीजन सप्लाई करता है। ऑक्सीजन सप्लाई होने का मतलब है पूरा ब्लड सर्कुलेशन ठीक होना। कहीं ना कहीं जब हम इसे करते हैं, एक सांस से, एक नासिका से सांस लेते हैं, दूसरे से छोड़ते हैं, दूसरे से लेते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर भरते हैं, फिर छोड़ते हैं, फिर भरते हैं। इससे हमारी ईड़ा पिंगला जो हमारी चंद्र नाड़ी और सूर्य नाड़ी के नाम से जानी जाती है, और बीच में जो हमारी सूक्ष्म नाड़ी है जो हमारी टेलबोन तक गई है, वो तीनों इसमें शुद्ध हो जाती हैं और पूरी की पूरी खुलनी शुरू हो जाती है, जिनके खुलने से उसमें रुकावट ख़त्म हो जाती है। और कहीं ना कहीं इतनी सफाई होने के बाद जो खर्राटों की प्रॉब्लम है वो दूर हो जाती है। जिनके सोते समय नाक बजती है उनकी नाक बजनी बंद हो जाएगी। अनुलोम विलोम, भस्त्रिका ये इतनी शक्तिशाली प्राणायाम है कि इन्हें प्रतिदिन कर लेने मात्र से ही आप डॉक्टर से दूर रहेंगे और अपनी परेशानी से दूर रहेंगे। क्योंकि जब नाक बजती है तो ना तो साथ वाला सो पाता है, ना ही कभी कभी खर्राटे इतनी तेज होते हैं अपनी खुद की नींद भी उससे टूट जाती है। ये जरूर करें। वो भस्त्रिका और सहज रूप से श्वास लेने और छोड़ने की प्रक्रिया के बारे में बताने जा रही हूँ। इसे आप बैठ के भी कर सकते हैं, खड़े होकर भी कर सकते हैं। अगर आप बैठ के करेंगे तो कहीं ना कहीं पैरों पर दबाव पड़ता है, नसें दबती हैं और वहाँ तक ऑक्सीजन की सप्लाई कम होगी। इसलिए आप खड़े होके कीजिए। मैं आपको खड़े होके बता रही हूँ, तो आइए मैं आपको बताती हूँ। भस्त्रिका का अर्थ होता है लोहार की भट्टी, धोंकनी। जैसे भट्टी में हवा तेजी से भरी और निकाली जाती है, वैसे ही इस प्राणायाम में तेज और गहरी श्वास प्रश्वासन की जाती है। इसे प्राण शक्ति जगाने वाला प्राणायाम भी कहा जाता है। ये फेफड़ों को मजबूत बनाता है, फेफड़ों की क्षमता बढ़ती है, सांस गहरी और स्वच्छ होती है। कफ, सर्दी, जुकाम में लाभकारी है। छाती में जमा कफ इससे निकलता है, दमा और एलर्जी में राहत मिलती है। पाचन तंत्र को सुधारता है, अग्नि तेज होती है, गैस, अपच और पेट फूलना कम होता है। थकान, आलस, कमजोरी दूर होती है, शरीर चुस्त रहता है। मेटाबॉलिज्म तेज करता है, चर्बी घटाने में मदद करता है। रक्त संचार बेहद होता है, त्वचा में निखार लाता है। डिप्रेशन, चिंता और नकारात्मक विचारों में कमी आती है। शरीर की इम्यूनिटी इससे बढ़ती है। ये भस्त्रिका करने से आपकी जितनी भी नाक के अंदर जो रात में नाक के बजने की प्रॉब्लम है दूर हो जाएगी, क्योंकि ये नाक से तेज़ी से सांस को अंदर खींचता है और नाक से ही बड़ी तेज़ी से सांस बाहर निकालता है। इसे प्रतिदिन करें, कम से कम 15-20 आवृत्तियाँ करें।